सपने इंतजार नहीं करते, वो तुम्हारी मेहनत, तुम्हारा पसीना और तुम्हारी लगातार कोशिश और मेहनत मांगते हैं। तुम कर लोगे, तुम्हें मिल जाएंगे। सपने तुमने भी देख रखे हैं, दूसरा भी सपना देख रहा है, उसने मेहनत कर ली, तुमसे ज्यादा मेहनत कर ली, वो सपना उसके पास चला जाएगा। जो डिजर्व करेगा चीज उसे तो हासिल होगी। सिर्फ देख लेने से थोड़ी ना होगा। तुम्हारे पसीने की बूंदें कितनी टपकी दूसरे के पसीने में, उसने अपने शरीर को कितना नहलाया, यही तो बताया जाएगा। ये जो चीज डिजर्व करेगा चीज उसे तो हासिल होगी। सारा खेल मेहनत का है बॉस।